खबर श्रावस्ती से है, जहां पर जिला अधिकारी नेहा प्रकाश व पुलिस अधीक्षक अरविंद कुमार मौर्य हर बाढ़ पीड़ित तक पहुंचने का लगातार प्रयास कर रहे हैं। सबसे तेज खबर श्रावस्ती चैनल में आपका स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद में बाढ़ ने कहर ढाया हुआ है, जिसको लेकर जिला अधिकारी नेहा प्रकाश व पुलिस अधीक्षक अरविंद कुमार मौर्य लगातार सुबह सवेरे से ही बारिश के बावजूद छाता लेकर बाढ़ पीड़ितों तक पहुंचने की कोशिश में लगे हुए हैं और उन्हें हर संभव मदद दिलाने के प्रयास में जुटे दोनों अधिकारी दिखाई दे रहे हैं। श्रावस्ती जनपद की ये तस्वीरें, जहां पर अलग अलग स्थानों पर पहुंचकर जिलाधिकारी व पुलिस अधीक्षक बाढ़ पीड़ितों से मुलाकात कर रहे हैं तथा उनका जायजा ले रहे हैं। ऊपर डेड बॉडी होगी तो चलो होगी तो वो मैंने वीडियो बना दी 12-13 सर। 1 मिनट रुकिए मैम। जरा ऊपर मत करिए, खाता ऊपर मत करिए। ये प्रभाग है ना गाँव के, भेजा भी ना, अभी भी भेजा कोई नदी कितना दूर है यहाँ? ये सामने है मेन